नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका अपने YouTube चैनल ज्ञान सरिता रोचक जानकारी में बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में आप जानेंगे कि छाती में जमे हुए बलगम को आप किस प्रकार से बाहर निकाल सकते हैं। आज की वीडियो में हम आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताएंगे जिन्हें अपनाने से आपके छाती पर जमा हुआ बलगम बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि हमारी आगे आने वाली नई वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। बदलते मौसम में खांसी, जुखाम, बुखार जैसी बीमारियां होना बहुत ही आम बात है। जब खांसी, जुखाम और बुखार जैसी बीमारियां होती हैं तो इसके साथ ही एक बीमारी और होती है जो छाती और गले में बलगम जमने की बीमारी कहलाती है। गले में बलगम जमने से हमें सांस लेने में तकलीफ महसूस होती है और ये कई अन्य बीमारियों को भी दावत दे देता है। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए आइए जानते हैं कुछ घरेलू नुस्खे। सबसे पहला नुस्खा है नींबू के रस और शहद को मिलाकर सेवन करने से छाती और गले में जमे हुए कफ से बहुत जल्दी छुटकारा मिल जाता है, क्योंकि नींबू में सिट्रिक अम्ल होता है जो कफ को नष्ट करने में बहुत ज़्यादा उपयोगी है। 5-6 काली मिर्च लेकर इन्हें बारीक पीस लें और अब एक गिलास में पानी लेकर उस पानी में ये काली मिर्च का मिश्रण डाल दें और इसे अच्छी तरह से गर्म करें। जब यह गुनगुना ठंडा हो जाए तब इसका सेवन करें। इससे छाती और गले में जमे हुए कफ की समस्या बहुत ही आसानी से समाप्त हो जाती है। आपकी छाती पर जमा हुआ बलगम आसानी से बाहर निकल जाएगा। इस नुस्खे का उपयोग आप कम से कम 15 दिनों तक जरूर करें, जिससे कि आपको बलगम की समस्या से पूरी तरह से छुटकारा मिल जाए। अगर आपको गले में बलगम जमने की समस्या के साथ साथ खांसी की भी समस्या है तो आप शहद और काली मिर्च का सेवन करें। एक चुटकी काली मिर्च पाउडर को आधा चम्मच शहद में मिलाकर पेस्ट बनाएं और रात को सोने से पहले उसको खाकर सो जाएं। इस उपाय से आपकी खांसी और गले का जमा हुआ बलगम बड़ी ही आसानी से बाहर निकल जाएगा और खांसी से भी राहत मिल जाएगी। छाती पर जमे हुए बलगम को बाहर निकालने के लिए आप अदरक और शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 2-3 चम्मच अदरक का रस ले लें और बराबर मात्रा में शहद मिला लें और इसका दिन में 3 से 4 बार सेवन करें। 1-1 चम्मच पीते रहें। इसके उपयोग से भी आपकी छाती का बलगम बहुत ही जल्द बाहर निकल जाएगा और खांसी से भी राहत मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये थे गले में जमे हुए बलगम को बाहर निकालने के घरेलू नुस्खे। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।